हमने देखा कि अहंकार में अंधे गुलिक ने साक्षात मोक्ष नगरी काशी की सीमाओं को लांघने का दुस्साहस किया और काल के भी काल भगवान काल भैरव को चुनौती दे डाली। अब समय था इस भयंकर दुस्साहस के परिणाम का। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है पौराणिक पुराण में। गुलिक ने अपना संपूर्ण हलाहल और कालपाश एक भयंकर विषैली आंधी के रूप में साक्षात काल भैरव की ओर फेंक दिया। वो आंधी इतनी तीव्र थी कि यदि किसी अन्य लोक पर गिरती तो वो लोक पल भर में राख हो जाता, लेकिन काल भैरव अपने स्थान से 1 इंच भी नहीं हिले। उन्होंने केवल अपनी प्रलयंकारी लाल आंखें चौड़ी की। उसी क्षण काल भैरव के वाहन उस विशाल और भयानक श्वान ने एक भयंकर छलांग लगाई और गुलिक के उस पूरे कालपाश और हलाहल के धुएं को एक ही ग्रास में निगल लिया। गुलिक ये देखकर स्तब्ध रह गया कि जिस विष से देवता कांपते हैं उसे महाकाल के वाहन ने अपना भोजन बना लिया। इससे पहले कि गुलिक संभल पाता, काल भैरव ने अपना अजेय काल दंड उठाया और पूरी शक्ति से काशी की धरती पर दे मारा। दंड के उस प्रहार से एक ऐसी ब्रह्मांडीय गूंज उत्पन्न हुई जिसने गुलिक के शरीर को भीतर तक चीर कर रख दिया। उसकी सारी मारक माया, उसका सारा विषैला अहंकार और उसकी अकाल मृत्यु की शक्ति कांच की तरह टूटकर बिखर गई। गुलिक तड़पता हुआ काल भैरव के चरणों में आ गिरा। तभी अंतरिक्ष से कर्म फलदाता शनिदेव त्राहिमाम करते हुए वहां प्रकट हुए। उन्होंने दौड़कर साक्षात काल भैरव को साष्टांग दंडवत प्रणाम किया और अपने पुत्र के प्राणों की भीख मांगते हुए बोले, हे महाकाल के अवतार, मेरे अज्ञानी पुत्र को क्षमा करें। ये भूल गया था कि जहां आपका वास है वहां काल और ग्रहों का कोई अधिकार नहीं चलता। काल भैरव ने अपना रौद्र रूप समेटते हुए शनिदेव से कहा, न्यायाधीश, अपने पुत्र को ये स्मरण रखना कि काशी में अकाल मृत्यु का कोई स्थान नहीं है। यहाँ की सीमाओं में आने वाला हर पापी और पुण्यात्मा केवल मेरे अधीन है। काशी में ग्रहों का विष नहीं, केवल महादेव का मोक्ष बरसता है। गुलिक का अंतिम और सबसे बड़ा अहंकार सदा के लिए समाप्त हो गया। उसने काल भैरव से क्षमा मांगी और ये प्रण लिया कि वो काशी की पवित्र सीमाओं की ओर कभी अपनी विषैली दृष्टि नहीं डालेगा। तो दोस्तों, काल भैरव के इस प्रचंड न्याय ने सिद्ध कर दिया कि महादेव की नगरी में काल का कोई वश नहीं चलता। अपनी राय हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं।